अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ये स्टीयरिंग है गाड़ी का, करोला 15 मॉडल है। तो ये गाड़ी की ना आवाज़ आ रही थी जब इसकी कटाई करते थे ना, तो इस दौरान आवाज़ आती थी। जंप लगता था तो इसकी आवाज़ आती थी। जब हमने इसको खोला तो ये देखें इसके अंदर कितना ज़्यादा कचरा है। इसके अंदर जो बुश होता है ना, वो बुश खराब हो गया। इसकी आवाज़ ज़रा चेक करवाएं। ये आवाज़ आपको नज़र आ रही हो, सुनाई दे रही होगी। ठीक है, ये अंदर से इसका बुश खराब हो गया। अभी इसको हम रिपेयरिंग के लिए देंगे, ये रिपेयर होगी और इंशाल्लाह गाड़ी क्लियर हो जाएगी। मेन प्रॉब्लम इसकी तब बनी जब ये बूट उतरा, इसके अंदर पानी गया और ये अंदर से इसका स्टीयरिंग जो है, कंघी जो खराब हो गई। अभी इसको रिपेयर करवाते हैं और फिर आपके साथ शेयर करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।